दोस्तों ये वीडियो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रैली की। जब इंडियन एयर फोर्स का ये हेलीकॉप्टर जमीन पर लैंड करने वाला था, तभी तेज हवा की वजह से पास का एक बड़ा पॉलीथीन आकर हेलीकॉप्टर के पंखों से टकरा गया, जहां उस पॉलीथीन के परखच्चे उड़ गए। वहीं हेलीकॉप्टर का बैलेंस भी बिगड़ गया। और अगर बात करें हेलीकॉप्टर जमीन से टकराती तो उससे बहुत बड़ा घटना होने की संभावना थी। उस वक्त पायलट ने समझदारी दिखाई और समय रहते हेलीकॉप्टर को क्रैश होने से बचा लिया, जिससे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जान बच गई। वैसे आप किस राजनेता को सपोर्ट करते हैं, कमेंट करके जरूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट जरूर करें।